अभी ये बोल रहे हैं कि मैं गलत लोकेशन के ऊपर आ गया हूँ। वो बादल कैसे लग रहे हैं यार, जैसे बादलों में जाला आ गया हो। बात ऐसी है कि दिन खराब हो जाता है, और तो कोई बात नहीं है। अंदर पता नहीं लड़ झगड़ रहे हैं, पीछे हमारा ट्रक ट्रेलर से लग जाएगा अगर हमने सीधा किया तो। ये हमारे इंडिया में होता था ना ये पंखा, इसको ऐसे घुमा के उठता था। ये $1 का एक है। मेरा बहुत मन है यार कि स्टेप डक चलाएं और ओवरसाइज लोड उठाएं जैसा भाई के पास है। क्या बात है। हाँ जी, सत श्री अकाल जी सारे, मेरा नाम विपिन कटारिया और आप सभी का स्वागत है एक और नए ट्रैकिंग व्लॉग में। और आज हम फ्लाइंग जे के ऊपर, नेपनी वाले के ऊपर। यहाँ से हमें डिलीवरी करनी है, 10 किलोमीटर दूरी हमारी डिलीवरी है। और उधर है हमारा ट्रक, तो सुबह सुबह उठाई है कॉफ़ी, तो पता ही आपको इसके बिना आँख नहीं खुलती। चेक आउट द सनशाइन, क्या बात है यार। अभी ये बोल रहे हैं कि मैं गलत लोकेशन के ऊपर आ गया हूँ। ये वाले जो डंपस्टर है, इन्होंने जाना था किंगस्टन में, और जो पेपर वर्क का पेपर वर्क के ऊपर यही एड्रेस था। इन्होंने बोला है कि हमसे ही गलती हुई है, हमसे ही ये गलत एड्रेस हमने भेज दिया। ये वाला एड्रेस एक्चुअली कंपनी का है पर शिपर का नहीं है। यहाँ पर नीड्स के अनलोड होते, ये बोल रहे हैं कि अभी कोई ना कोई इक्विपमेंट देख रहे हैं इनके पास, वो फॉकलिफ्ट नहीं है ना इसको उतारने के लिए। वो बोल रहे हैं कि किसी से मंगवाते हैं, अगर साथ में इनके कोई और भी यार्ड है वहाँ से इक्विपमेंट मंगवाएंगे। और वो बोल रहे हैं कि अगर इक्विपमेंट ना मिला तो किंगस्टन जाना पड़ेगा। तो बात ऐसी है कि दिन ख़राब हो जाता है, और तो कोई बात नहीं है। किंगस्टन जाएंगे, डेढ़ घंटा लग जाएगा यहाँ से, फिर से सारा दिन ख़राब हो जाएगा। हाँ जी, तो दूसरी डिलीवरी लोकेशन के ऊपर पहुँच चुके हैं यहाँ पर। Same thing. I'll drag this one a little bit. I'll drag this one a little closer. Okay. Is that how you like doing it? Yeah, that's fine. Okay. Will it be good? Like, I have a tonnage here. If you pull, maybe this gonna slide with it, or is that what you mean? That they're gonna drag across the right? Yeah, maybe try. Yeah. Try. Yeah. Okay. So where are we gonna hook these chains onto? These, I'm gonna pull that out. Are you not? Does this bin not pull this one with it? No. Okay, that's how the other guy did it. That's the only reason. Okay. Only way we've done for. So. Okay. So if you want, I can remove the truck from trailer. If you want, you can get from the other side. Is there a hole on the other side? Eyelet hole? I don't know. My rope? No, I don't think so. Is it? No. No, there's no hole. Oh, okay. So how are you gonna pull that? So, quick question. Have you ever done this before? Have you done this before? No. Okay. So. This is my first time with the. Oh. Yeah. All right. So, भाई ये इस बिन को भाई अपने ट्रक के ऊपर लेगा। Are you gonna pull that out from inside or outside? So, I'm gonna be inside the truck. Inside, okay. Yeah, inside the truck. Okay. Do you have a? Are you able to lower the air out of the trailer? Yeah. Yeah, it looks like it's still a bit a little too high. Okay, I'll do that. There's the one word. A little up, a little bit, eh? Yeah. Well, once I lift it up, we'll probably be able to... It will probably move over if this comes here. Yeah, and here. Then it comes there, right? Yeah. I'll try to move up a little bit. Okay. And lift it with my rails, and maybe we'll slide it out. Okay. Because that's gonna do the exact same one on all those two. Yeah. All right.
No problem. It's not scratching it, right? It's not digging it up? No. Just gotta mix it. I don't need the wood as well. Okay. Yeah. You came to the right place to get rid of it. Perfect. Not bad. Yeah. Let me put the chain. Abhi idhar se chain utar gayi. Seems like it's good. Yeah, it'll be pretty close. Yep. Let's try again. Are you gonna drop this off first? Yeah, or? I gotta go and put this in front of my shop. Okay. And then I'll come back and hook this one right back. How long are you gonna take? Less than 5 minutes. Oh, okay. Yeah, really quick. Okay. Okay, man. Yeah, no, I only have to drop it over there because that's where I have to get all these bins ready. Okay. There's no problem. I'll be right back. Okay. So we change. Rakh dete hain andar. तो अभी दूसरा भी उतारना है ऐसे ही, तो ये तो उतर गया। चलो ठीक है, अभी मैं आपको मिलता हूँ दूसरा उतारने के बाद। गया हमारा भी डन यहाँ से, तो एयर निकाली थी, सच याद आ गया मुझे, तो एयर भर देते हैं अभी टायरों में। ये रहा इसका, ये एक्सल के लिए है और ये सस्पेंशन के लिए है। चलो एयर होगी मूव, अभी ये ऊपर हो जाएंगे। वो भर रहे हैं ना एयरबैग, ऊपर जा रहे हैं एयरबैग। बहुत सारा कचरा चला जाता है अंदर हमारे शूज से, इसमें एयर भी नहीं है भाई। तो अभी भाई हमें जाना है बैक टू यार्ड, इस ट्रेलर को वहां पर ड्रॉप करना है और अभी सीधा चलते हैं यार्ड में। किंगस्टन आने में मुझे सिर्फ 30 मिनट लगे थे, मैं भूल गया था, मैंने ऐसे ही बोल दिया घंटा डेढ़ घंटा लगेगा, और 30 मिनट यहां पर आने के लिए लगे, और अभी हमें यार्ड में जाने के लिए अप्रॉक्स 3 घंटे लग जाएंगे। तो सीधा यार्ड में चलते हैं, कहीं जगह पर रुकेंगे नहीं, क्योंकि अगला लोड भी उठाना है भाई। ऐसे ही टाइम खराब करते रहे तो लोड नहीं लगेंगे। वो बादल कैसे लग रहे हैं यार, जैसे बादलों में जाला आ गया हो, जैसे मकड़ी का जाला होता है ना, वैसे ही लग रहा है ना बिल्कुल। बहुत क्या बात है। कंपनी को डॉक्यूमेंट्स भेज दिए मैंने और यहाँ से निकलने के लिए रेडी हैं। इन्होंने यहाँ पर पूरे 5 घंटे लगा दिए हमें, ये आप लाइन दिख रही हो ना, पता नहीं दिख रही है कि नहीं, ये वाली लाइन पूरे 5 घंटे लगा दिए पिकअप के ऊपर। और
मुझे तो नींद आ गई थी, मैं तो सो गया था, और जब उन्होंने लोड किया तो तब मुझे बुलाया कि तेरा लोड डन है, उसके ऊपर टार्प डाल दे। उसके ऊपर टार्प डाल के अभी अभी मैं यहाँ से निकला हूँ, और पेपर वर्क भेजा है यहाँ से बॉर्डर 2-2.5 घंटे, तो पहले यहाँ से निकलते हैं, बाकी बात हम बाद में करते हैं। तो नैपनी वाला पंप आ गया, यहाँ से उठाया एस और पिज्जा उठाया अंदर से, क्या लाजवाब पिज्जा था। वैसे पिज्जा तो इनका बकवास होता है, पर आज इसलिए अच्छा लगा क्योंकि आज सुबह का कुछ नहीं खाया था, आज टाइम नहीं मिला यार कुछ खाने के लिए, और मेरे पास रोटी थी ना, रोटी खाने का दिल नहीं था यार। आज तीसरा चौथा दिन हो चुका है आज, तो मेरा मन नहीं था आज रोटी खाने के लिए, मुझे ऐसा लग रहा था कि आज रोटी खराब हो गई होगी। तो यहाँ से अंदर से पिज्जा उठाया, $19 का पिज्जा मिला, और सारे पॉइंट यूज हो गए हमारे, हमारे पास पॉइंट थे तो पिज्जा हमें फ्री मिला, तो ये भी एक खुशी है। और साथ में हमने उठाया सिनेमन का बन, वो अंदर है, वो उठाते हैं अभी। यहाँ पर वेदर भी ठीक हो चुका है, कोई वेदर इतनी परेशान नहीं कर रहा, और यहाँ पर तो तभी धूप थी जब मैं अंदर गया, बाहर आया तो अंधेरा है, क्या बात है। चेक करो 6:35 हो गया और अंधेरा। Hey man, just want to ask, are you going to unload me in the morning or no? Morning. Morning, 7 yeah, o'clock? I don't know. I mean, between 7 and 8. What time do you open? Oh, we're technically always open, but our receiving hours, if I'm correct, are 8 and 12. I got a time, 8 o'clock. Huh? I got a time, appointment time, 8 o'clock. आपने सुनी लिया होगा कि सुबह अनलोड करेंगे हमें। मैंने सोचा कि ये ओपन होंगे, ओपन है अभी इस टाइम के ऊपर, तो मैंने सोचा कि एक बार पूछ लें, अगर हो सकता है अभी अनलोड कर दें तो सुबह दूसरी जो डिलीवरी है वहां पर चले जाएंगे। यहां पर पार्क कर लिया हमने अपना ट्रक दूसरे ट्रकों के साथ, तो आज की रात यहाँ पर ही इन स्टील वालों के नाम अंदर पता नहीं लड़ झगड़ रहे हैं, पता नहीं क्या कर रहे हैं। लोड को सुबह ही अनटार्प करेंगे, और अभी सोते हैं यार आराम से, कोई चक्कर नहीं है। गुड नाइट, सी यू इन द मॉर्निंग। तो डिलीवरी हो रही है यहाँ पर, यहाँ पर मैं जब आया ना, पहले हमने लोड सारे को खोल दिया और उसके बाद टार्प उतारी, टार्प को पूरी पैक करके फिर से दोबारा ऊपर रखनी पड़ती है क्योंकि दूसरी भी हमें डिलीवरी करनी है ना, तो जो दूसरा सामान है उसको बचा के लेके जाना है। जब इन्होंने अपना उतार लिया तो फिर से इसके ऊपर टार्प डालनी है। अगर टार्प डालने के लिए हम ऐसा नहीं है कि टार्प उतारते हैं वो वैसे ही ऊपर चढ़ जाएगी, वो उसको टार्प को फिर से राउंड राउंड बनाना पड़ता है जैसे हमारे पास होती है, उसको पूरी प्रॉपर तय मारनी पड़ती है उसकी, फिर ऊपर आती है और यहाँ पर चढ़ा फिर से टार्प डालेंगे और दूसरी डिलीवरी के ऊपर जाके फिर से टार्प उतारेंगे, तो फिर वहाँ पर जाके फिर दोबारा डिलीवरी होगी हमारी। और जो टार्प उतारने का खर्चा है वो हमें सिर्फ तभी मिलता है जो टार्प उतारने के, डिलीवरी के एक्स्ट्रा पैसे मिलते हैं पर टार्प के पैसे नहीं मिलते डिलीवरी के ऊपर, टार्प के ओनली पैसे हमें एक्स्ट्रा मिलते हैं पिकअप के ऊपर, तो इसका हमें कोई फ़ायदा नहीं है। ये साइड वाले बंडल बाइक है और बीच वाला लोड दूसरे वाले का है। ये देखो सारी बाँह काली हो जाती है भाई जो टार्प डाल डाल के ना, मैंने कोट डाल दिया, मुझे लगा कि अभी बाजू नहीं खराब होगी, पर जब कोट डाला तो गर्मी आने लग गई, मैंने सोचा कि उतार ही देते हैं इसको, बाद में सेट कर लेंगे। आ गए हैं भाई दूसरी लोकेशन के ऊपर और यहाँ पर हमें करनी है डिलीवरी। ये डोर देखो यार कैसा है इनका, ऐसे ही डोर ओपन हो जाता है और ऐसे ही क्लोज होता है, क्या बात है यार, पहली बार देखा ऐसा डोर, वैसे बंद हो रहा है। इसका मेरे हिसाब से पता भी नहीं चलेगा, अगर डोर बंद है ना तो उसका पता भी नहीं चलेगा यहाँ पर कोई डोर है। ये हो गया बंद, क्या बात है। आज भाई एक नई चीज़ हमने ट्राई किया, अगर वो शॉट अच्छा लगा आपको तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके आना, बहुत भाई ऐसे हैं जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो ऐसी नई नई चीज़ें बनाने के लिए अपने आप दिमाग में चीज़ें आ जाती हैं,
और वीडियो अच्छी बन जाती है। और आपके लिए वो वाला शॉट ये रहा। जी तो अभी है यहाँ से निकलने का टाइम। पीछे हमारा ट्रक ट्रेलर से लग जाएगा अगर हमने सीधा किया तो। थोड़ा सा बैक कर लेते हैं ट्रक को। तो आगे है भाई हमारी पिकअप। पिकअप जो है वैसे पिकअप नहीं है हमारे, हमको स्विच मिलनी है फोर टेरी से। तो फोर टेरी वाला जो बॉर्डर है, बफलो वाला बॉर्डर है जो हम हमेशा ही क्रॉस करते हैं, वो वाले बॉर्डर से हमें स्विच मिलनी है। और उसके पास ना एक पंप है फ्लाइंग जे का, उस पंप के ऊपर जो ड्राइवर है दूसरा वो भाई लोड लेके आ जाएगा उधर। उस लोड की हमें डिलीवरी करनी है वर्जीनिया में। तो वहाँ से अप्रॉक्स 700-800 किलोमीटर है। यहाँ से जो फोर टेरी है वो 300 किलोमीटर है। तो टोटल 1100-1200 किलोमीटर हमें ड्राइव करनी है कल तक। मैं देख रहा हूँ कि हमारा जो कैमरा है कुछ ज़्यादा ही ब्राइटनेस दे रहा है, इतनी ज़्यादा ना दे भाई। ये देखो भाई का ट्रैक्टर, क्या बात है यार, ये पत्ते इकट्ठे कर रहा है इस ट्रैक्टर से। ये आप लेफ्ट हैंड साइड में देख रहे हो ना, ये इनकी NBT बैंक है। मैंने ये बैंक कभी नहीं सुनी, आज पहली बार देख रहा हूँ ये वाली बैंक। ये हो सकता है इस एरिया में ज़्यादा हो ये वाली बैंक। और ये वाली बिल्डिंग देखो, K&K पिज़ेरिया, कितनी पुरानी बिल्डिंग लग रही है। और राइट हैंड साइड पे भी ऐसे ही है, घर तो पुराने हैं भाई यहाँ पर। अगर हम गांव में चले जाते हैं ना तो घर तो बहुत ही ज़्यादा पुराने देखने को मिल रहे हैं। ये फॉल है ना, जो फॉल कई बंदों को अच्छी लगती है, पर बहुत सारे बंदे ऐसे हैं जो इसको पसंद नहीं करते फॉल को, क्योंकि जिधर भी आप देख रहे हो पत्ते ही पत्ते हैं। इनको जैसे स्नो इकट्ठी करनी पड़ती है ना, वैसे ही लोगों को पत्ते भी इकट्ठे करने पड़ते हैं। अगर पत्ते नहीं इकट्ठे करेंगे तो उनके घर के सामने गंदगी फील करते हैं वो। तो ये सारे पत्ते सुबह उठते हैं सेट करते हैं एक साइड के ऊपर करते हैं, फिर से अगले दिन फिर से पत्ते नीचे आ जाते हैं, तो ये फिर से सफाई करते हैं। इनके पास कराहा सा होता है, वो उसके साथ इकट्ठा करते हैं। वो आपने देखा ना पीछे एक गोरा ट्रैक्टर के साथ कर रहा था। तो और यहाँ से लेनी है हमें लेफ्ट, क्या बात है, एकदम ही रोड आते हैं ऐसे यार लेफ्ट राइट वाले। ये गांव है ना, इसमें ऐसा ही होता है। ये लिखा है 20 टन ब्रिज 1/4 माइल के ऊपर। ये आ गया ब्रिज, वेट लिमिट 20 टन। 20 टन नहीं है भाई हमारे पास, खाली है हमारा ट्रक। वैसे ना इस इन गाँव की जो ड्राइविंग होती है वो ज़्यादा बढ़िया रहती है हाईवे से, क्योंकि बहुत कुछ देखने को मिल जाता है। कभी कभी तो भाई लकड़ वाले ब्रिज भी आते हैं जगह जगह पर उसके ऊपर ट्रक नहीं अलाउड होते। पर मैंने ब्रिज बहुत देखे हैं, लकड़ वाले आते हैं और वो सिर्फ कारों के लिए होते हैं, जहाँ कोई बंदे वॉक करके जाते हैं उनके लिए होता है। हमें लेनी है यहाँ से राइट, ऊपर उठा के टर्न ले लेते हैं। पूरी शांति रहती है भाई यहाँ पर, पूरी शांति।
कोई गाड़ियां नहीं, कुछ लेना देना नहीं इनका। मैंने ना ये काफी टाइम एक गांव में लगाया, वहां पर ना गांव में सभी बंदे एक दूसरे को जानते हैं, जैसे हमारे इंडिया में जानते हैं। ये लेफ्ट हैंड साइड पे देखो कितनी गायें हैं, गायें भी रखते हैं ये लोग। ये इनका वेयर हाउस होगा, प्लांट सा होगा कुछ ना कुछ, यहाँ से ये दूध निकालते होंगे। और शहर में तो ऐसा होता है, जिस शहर में हम रहते हैं ब्रैम्पटन में, मैंने आपको भाई आज तक मैं सच बताता हूँ, मैंने अपने गुआंढियों को नहीं देखा, नेबर्स को नहीं देखा, ना ही मैंने उनसे बात की है। अगर कोई गुजरता है सामने से तो हम स्माइल दे के अपना सिर हिला देते हैं कि हाँ भी हाय बोल देते हैं ऐसी, पर हम किसी को जानते नहीं हैं आंढ़ गुआंढ में। पर जब हम पंजाब में होते हैं या हम इंडिया में होते हैं तो हम आंढ़ गुआंढ छोड़ो, हम दूर दूर तक दो चार गलियों में सभी को जानते हैं वहाँ पर। तो पर ऐसा सेम चीज़ ये गाँव में भी होती है, ये चीज़ शहरों में नहीं होती। तो रोड बंद था भाई, जो हाईवे था हमें गूगल ने बाहर निकाल दिया हाईवे से, और हम लोकल लोकल जा रहे हैं अभी। 20-25 किलोमीटर ऐसे ही रोड है, शहर आ रहे हैं छोटे छोटे। ओहो बत्तियाँ हो गई हमें, वो सामने चर्च है, और इधर आप दीवार के ऊपर पेंटिंग चेक करो, अमेरिका का झंडा बनाया है इन्होंने। वो देखो सामने अभी बस ने लाइटें जगा दी है ना, जब तक इस बस की लाइटें ऑन थी तब इसको हम ओवरटेक नहीं कर सकते, और अभी जब लाइटें बुझी है तभी हम ओवरटेक कर सकते हैं। ये वाला ट्रेलर आया है हमारे लिए, ये वाला हुक करना है अभी हमें, और इसकी डिलीवरी करनी है वहां पर। हाँ जी, तो यहाँ पर ट्रक लगा दिया पार्क। अभी आए हम हाईवे के साइड के ऊपर, वो उधर कार भी आ रही है देखो आप, तो साइड के ऊपर आगे दो ट्रक आए इस साइड के ऊपर, एक ये है एक आगे है ट्रक। और यहाँ पर पार्किंग लगाने का हमारा चक्कर ये है कि हमारे पास घंटे बहुत कम थे, यूएसए में हैं वे अभी हम, तो यहाँ पर पार्किंग लगा ली है। यहाँ से हमें जाना है 4-4.5 घंटे की ड्राइव और है, आधा रास्ता हमने कवर कर लिया तो खींच के आए हैं पूरा। पीछे ना पिट्सबर्ग के, अगर जो भाई चलते हैं यूएसए को उनको पता होगा कि पिट्सबर्ग के आसपास बहुत ज़्यादा पंप नहीं है, तो ये पिट्सबर्ग में आए हैं अभी हम पेंसिल्वेनिया में। तो ये देखो ट्रक जा रहे हैं, ऐसे मैं प्रेफर नहीं करता रात को शोल्डर के ऊपर ट्रक लगाना, क्योंकि आवाज़ बहुत ही ज़्यादा आती है, अगर कोई ट्रक गुजरता है तो बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है खिड़की से। तो आज की रात हम यहाँ पर ही गुजारते हैं, व्लॉग भी काफ़ी लंबा हो जा रहा है। बाकी अगर किसी भाई का कोई सजेशन होता है तो नीचे कमेंट में ज़रूर लिखा करो भाई, कोई सजेशन, कोई कैमरा टिप्स को लेकर, जहाँ कोई आपको शॉट अच्छे लगते हैं तो ज़रूर लिखो। जिन भाइयों को वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और नीचे कमेंट जरूर करना, और लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for